हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कितनी ही पुरानी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम हो या कुछ भी हो, तो आप ये रेसिपी ज़रूर देखिएगा। इस छुट्टियों में ये आपकी नज़ला, खांसी, ज़ुकाम को दूर करेगी। तो आज हम बनाने वाले हैं जिंजर कैंडी। तो ये हमने जिंजर, आप देख ही रहे होंगे, हमारा अच्छे से भुन गया है। इसको हम खूब अच्छे से भून लेंगे और अब ये भुनने के बाद इसको हम अच्छे से पील कर लेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये आपको रेसिपी कैसी लगी। और इसके बिल्कुल भी मत करिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। अब इसको हम अच्छे से धो लेंगे, वॉश कर लेंगे। इसमें ये जो कालापन है ये दूर हो जाए। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छे से धो लिया है। अब इसको जो है हम छोटे छोटे स्लाइसेस में इसको कट कर लेंगे और फिर इसको जो है हम ग्राइंडर में इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो आपकी कितनी ही पुरानी खांसी हो, जमा हुआ कफ हो, तो ये बहुत ही इजीली जो है ये हमारा साफ़ कर देती है। तो ये हमने जो है गुड़ ले लिया है, हमने पाव भर के करीब हमने इसे गुड़ लिया है। तो अब इसको जो है इसके अंदर जो हमने अदरक को जो पेस्ट हमने तैयार किया था वो इसके अंदर हम डाल देंगे और अब हम इसको पकाएंगे जब तक ये हमारा खूब अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाए। लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है, मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे कि ये अच्छे से हमारा मेल्ट हो जाए। और इसकी जो हम कैंडी बनाने वाले हैं ना, ये आप दिन भर में एक कैंडी बस खाओ और नज़ले, ज़ुकाम, खांसी से छुटकारा पाओ। तो ये देखिए हमारा कितने अच्छे से ये जो है इसकी प्यूरी रेडी हो गई है। इसके अंदर अब हम डालेंगे 1 टीस्पून काला नमक, 1 टीस्पून हमने क्यूमन पाउडर डाला है इसके अंदर, हाफ़ टी स्पून हमने इसके अंदर अजवाइन डाली है, 1 टीस्पून हमने नमक डाला है और हमने ये सेसमे में सीड्स डाले 1 टीस्पून। अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए इसका कितना अच्छा कलर आ गया है। अब इसको हम पकाएंगे। तो ये देखिए इसमें जब बबल्स आने लगे तो एक बाउल में आप पानी लेइए और इसमें डाल के देखेंगे ये उसके, अगर ये अच्छे से इसका बॉल बन जाए तो इसका मतलब ये है कि ये हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। तो ये देखिए बॉल जैसी बन गई है, तो इसका मतलब हमारा ये रेडी हो गया है। तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और हमने इसको ठंडा कर लेंगे प्लेट में निकाल के। जब तक ये ठंडा होएगा उसके बाद हम इसकी छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। तो ये हमारा जो बिल्कुल ठंडा हो गया, हाथ में हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इनकी छोटी छोटी बॉल्स बनाएंगे। और बॉल्स जो है हमें जल्दी जल्दी बनाना है, नहीं तो ये जमने लगता है। तो ये हमारी सारी बॉल्स रेडी हो गई हैं। ये देखिए पूरी बॉल्स हमने बना ली हैं। यहाँ हमने जो है शुगर पाउडर लिया है, उसमें हम इसको अच्छे से कोट करेंगे। आप शुगर को भी पीस के ऐसे रख के उसमें कोट कर सकते हैं आप। तो सारी बॉल्स को हम शुगर में कोट कर देंगे इसको। और यकीन मानिए ये इतनी अच्छी कैंडी है कि आपकी सर्दी ज़ुकाम जो है बहुत जल्दी से दूर करती है। रोज़ एक कैंडी आप इसको खाएंगे तो ये देखिए हमारी सारी कैंडी ये तैयार हो गई हैं। कितनी अच्छी लग रही हैं ये। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा और लाइक करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।